अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे इस दुआ के साथ कि अल्लाह जी सबको खुश रखें और अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखें। हम लोग पहुंच गए हैं कायरो की पपायरस फैक्ट्री में। पपायरस इज़ अ प्लांट, बेसिकली ये एक पानी का पौधा है और इससे सबसे पहला ये जो है ये इनके हाथ में पकड़ा हुआ लंबा सा, ये बेसिकली पपायरस है और ये हमारे गाइड हैं। तो ही वॉज़ वेरी गुड एट हिज़ वर्क, हानी इनका नाम है, और ये बेसिकली इकट्ठा कर रहे थे कि बाद में वीडियोस बना लेना, पहले सुन लो बात। Our local guide Summer is going to explain for you. She's guide, she's working as a guide as well, but part time she works here. She will be more proficient than me explaining how to meet papyrus, but before she starts, I mean, papyrus was one of the holiest flowers during the our Egypt. Papyrus was said to be flower Egypt. And they made all the Egyptian people believe that when the creation started and the germ came to the life, the germ was like one paper, like this one. We cut the stem according to our size. This size, for example. First, we remove the outer green board, very easy. Can you cook? Yes. Yeah. You have husband? Husband cook in your country? No, not very good. Go ahead. Like Egyptian man, exactly. The white part is very weak because it contains amount of water and sugar. We should reduce this amount by using rolling like pizza. Now become more flexible, more strong. We can use it. After that, we put it in normal water for 1 week or 2 weeks. 1 week if you want to get the white, 2 weeks if you want to get the brown. After 1 or 2, we put the slices in 2 ways. Yeah, you wave them. Vertical and horizontal. Okay? Finish all the sheet, cover it, put it under anything heavy, like this upper's machine, for 1 week. After 1 week, we get the first and the oldest paper ever. Because water and sugar inside the slices make the slices stick together like natural glue, no chemicals. Here in Egypt we have two kinds of paper. One is original, second one is imitation. Original paper we use papyrus. Papyrus only with the government, nobody else. Should be in governmental place to have original. What about the imitations? They use banana leaf or sugar cane. How could we tell? Only one way. Put the paper in the water. Original survive. See? You can wash it, squeeze it, nothing will happen. Of course, don't try with the imitation one, it will damage, okay? After you finish the paper, we send it to professional artists, they make all this seed. The first one here, we call the tree of life, symbol of happy life and happy family. Is any family here? Egyptian people use it to put their family's names around the tree from oldest to youngest. If you like a gift for your family, we can make it for you. We can put. ये अंधेरे का व्यू है, इसमें शाइन करती हैं ये पेंटिंग्स। बेसिकली ये पपायरस प्लांट से सबसे ओल्डेस्ट और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पेपर बना, और ये उस पेपर से ये ऑटोमेटिकली पेपर की बारीक सी स्ट्रिप्स होती हैं उसको अलाइंड रख देते हैं एक दूसरे के ऊपर, और फिर उसको प्रेस करके रख देते हैं फॉर वीक्स डिपेंडिंग अपॉन द कलर व्हाट दे वांट। वाइट कलर चाहिए तो वो वाइट 1 वीक के लिए रखते हैं, अगर उनको ब्राउन कलर का पेपर चाहिए तो वो 2 वीक्स के लिए रखते हैं, और फिर उसके बाद वो जो स्ट्रिप्स हैं वो उनके पौधे की प्लांट्स की वो ऑटोमेटिकली नेचुरल ग्लू के साथ चिपक जाती हैं और वो एक पेपर की तरह बन जाता है। बिल्कुल बहुत स्ट्रॉन्गेस्ट और बहुत ओल्डेस्ट पेपर है। तो उसके बाद फिर वो मज़ीद प्रोसेसिंग में जाता है और उसके ऊपर ये सारी पेंटिंग्स वगैरह वो बनाते हैं। तो बेसिकली ये बता रहे थे, और अभी जो शुरू में एक अंधेरा सा आया था वो ये था कि ये पेंटिंग्स अंधेरे में शाइन करती हैं। ये सारा इनकी ना एक साइड पे एक शॉप थी, डिपार्टमेंट सा जैसे होता है, जिसके अंदर ये सारे पेपर्स पड़े हुए हैं रोल्स, और ये था कि आप जो भी बाय करना चाहते हैं बाय कर लें। और ये उसी वक्त ये फैमिली ट्री है, इजिप्शियंस इसके ऊपर नाम लिखवाते हैं कुछ उनका ट्रेडिशन और ये वो, तो वो भी ये था कि आप कस्टमाइज्ड भी बनवा सकते हैं। और ये पूरा एरिया कैलीग्राफी का था, मैं ज़्यादा नहीं क्लिप्स यहाँ बना सकी, इनकी कैलीग्राफी बहुत प्यारी थी, बहुत प्यारी कैलीग्राफी थी।
अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं और जिन्होंने जो चीज़ें बाय करनी थी वो बाय कर ली हैं, कस्टमाइज्ड और ये वो ऑर्डर्स वगैरह हर चीज़। अब हम लोग जा रहे हैं सीधा लंच करने। लंच इनके एक हम लोगों ने किया था कायरो के लोकल रेस्टोरेंट में ही, बट वो फ़िश के लिए फ़ेमस है। और उसके बाद फिर हम लोग परफ्यूम फैक्ट्री भी जाएंगे और इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको म्यूज़ियम भी दिखाऊंगी, म्यूज़ियम जहाँ फिरौन की ममीज़ है और ये सारी चीज़ें। तो यहाँ से अब हम स्टार्ट करते हैं निकलना और वील मीट यू एट द रेस्टोरेंट। थोड़ा सा मैं रास्ता भी दिखाती हूँ आपको, क्योंकि रास्ता बहुत प्यारा लगता है मुझे इनका। पैरामिड्स जो है वो साथ साथ चलती हैं मोस्टली एरियाज पे। और जो हानी है गाइड, उन्होंने बताया कि ये जो इजिप्ट है बेसिकली 96% अभी खाली है और 6% पे सिर्फ आबादी है। मतलब मोस्टली जो है द एरियाज आर यू नो दे आर नॉट डेवलप्ड, लैंड ही है एरियाज पे। देखें पैरामिड्स जो है वो हमारे साथ साथ चल रही हैं और ये इतनी ह्यूज है, ये तकरीबन पूरे शहर से नज़र आती है। और अब हम लोग अपने रेस्टोरेंट पहुंच चुके हैं, पैरामिड्स के बहुत क्लोज है ये रेस्टोरेंट। इसमें बड़ा खूबसूरत लग रहा था हमें, क्योंकि खाना खाते हुए हमें पैरामिड्स साथ नज़र आ रही थी। और इसका बाहर से इंटीरियर भी प्यारा था, मतलब बाहर से और सारा ये। और हाफ वे ये ओपन रेस्टोरेंट था, हाफ क्लोज्ड, हाफ विद द रूफ एंड हाफ ओपन। तो बहरहाल जिन्होंने ये फ़िश के लिए स्पेशल है, तो फ़िश जिन जिसने खानी थी उसने फ़िश ऑर्डर की हुई थी। हम लोगों ने यहाँ से आने से पहले ही ऑर्डर प्लेस किया हुआ था, क्योंकि ये लोग स्पेशली फ़िश है तो स्पेशल ऑर्डर पे बनाते हैं, काउंटेड फ़िशेज़ ही बनाते हैं। तो हम में से कुछ लोगों ने तो फ़िश नहीं ली थी, हमने सिर्फ ग्रिल ऑर्डर किया चिकन, और चिकन के साथ लैम कबाब से भी आता है खाना। तो मैं आपको दिखाती हूँ, पहले मैं आपको ज़रा व्यू दिखा दूँ। ये अच्छा खासा रश था यहाँ पर, बट वी हैव आर बुक टेबल्स, टेबल्स भी अभी मैं आपको दिखाती हूँ। और ये पीछे अभी यहाँ नज़र नहीं आ रही, बट पीछे जो है वो पैरामिड्स नज़र आ रही हैं। और नमाज़ का यहाँ बहुत अच्छा एरिया था नीचे, नीचे हम लोगों ने जाके आराम से नमाज़ पढ़ी थी, काफ़ी हम लोगों ने रेस्ट किया था यहाँ पे। और ये पिकल्स हैं, पिकल्स हर तरह के पिकल्स, डिफरेंट वेजिटेबल के पिकल्स। और इनकी तहिनी सॉस है, इनकी तहिनी सॉस बहुत मज़े की होती है, उसके अंदर ना पीनट्स फील होती है, ऐसे पीनट्स की तहिनी सॉस। ये हमारा मील आ चुका है और हमने ग्रिल फूड ऑर्डर किया था, इसके अंदर चिकन और चिकन ग्रिल था, और साथ जो लैम्प जो सीख कबाब है वो लैम्प के हैं ना। ये हदिया बेचारी चुप करके बैठी हुई है कि मैं वीडियो बना लूँ, अभी वो हाथ नहीं लगा रही अपनी प्लेट को। मेरी व्लॉगिंग ने मेरी दोस्तों को भी मुसीबत डाली हुई है। तो बहरहाल ये वो प्लेट्स आ गई हैं जो जिनका सिर्फ चिकन का था, अभी फ़िश आती है तो मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। ये फ़िश आ गई है और इसको देख के मैंने पहले तो चीख मारी, मेरे साथ वालों मेरी साथ वाली की है ये फ़िश। तो खैर बहरहाल फिर मैंने इसकी थोड़ी सी वीडियो क्लिप तो ले लिया। ये पैरामिड्स नज़र आ रही हैं, इसके साथ हम लोगों ने फूड भी शूट किया और साथ खुद भी खाया। और उसके बाद हम लोगों ने थोड़ा सा रिलैक्स किया, इस जगह पे पिक्चर्स बनाई और फिर नीचे जाके हम लोगों ने नमाज़ वगैरह पढ़ी और फिर थोड़ी सी जल्दी भी डाली उन लोगों ने, बिकॉज हम सब ने आगे फिर परफ्यूम की फैक्ट्री जाना था। तो देन वी हैव टू लीव। अब मैं आपको ना थोड़ी सी बस एक पिक्चर दिखा देती हूँ ताकि फिर उसके बाद हम आगे इंशाल्लाह चलें। सूरज की किरणें किस कदर खूबसूरत आ रही हैं। प्यारा सिटी है कायरो, और इसको इन्होंने अंडर डेवलप्ड इसलिए रखा हुआ है क्योंकि इनको टैक्स नहीं पड़ता। फिर अगर इनका जो घर है वो फिनिश्ड ना हो, मतलब उसके बाहर से पॉलिश्ड और वो सब ना हो, तो फिर इनको टैक्स नहीं पड़ता। और दूसरा ये कि ये लोग, इनकी लंबी लंबी बिल्डिंग्स इसलिए थी क्योंकि ये लोग मिलजुल के बहुत रहते हैं। मतलब अगर ग्राउंड लेवल पर पेरेंट्स का घर है और उनके तीन बेटे हैं, तो उनके ऊपर वो अपने ही घर के ऊपर वो तीन मंजिलें और बनाएंगे, और फिर उनके बच्चों के लिए वो और ऊपर तीन मंजिलें बनाएंगे। तो बेसिकली इस तरह से इनके जो है वो लंबे लंबे टावर्स बन गए हुए हैं, इनके घरों के फ्लैट्स की तरह का लगते हैं। और वो उन्होंने छोड़े इसलिए हुए हैं कि वो उनको फिर ताकि टैक्स ना पड़े। ये मस्जिद मिस्र की ओल्डेस्ट मस्जिद है, सबसे पहली मस्जिद, और फिर पूरे अफ्रीका की सबसे पहली मस्जिद है ये। ये 640 AD में बनाई गई थी और इन्होंने फिर उसको थोड़ा रिकंस्ट्रक्ट किया, बाहर से इसको थोड़ी बाउंड्री दी वगैरह, बट ये सबसे पहली मस्जिद है जो पूरे अफ्रीका के रीजन में बनी, और वो कायरो मिस्र में है। अब हम लोग पहुँच गए हैं कायरो मिस्र की परफ्यूम फैक्ट्री में। इसका भी इंटीरियर देखें आप, और ये जो वॉल्स हैं ना, इन
वॉल्स के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ जार्स इन्होंने रखे हुए हैं, मतलब कि आप किस जार में अपना परफ्यूम डलवाना चाहते हैं, मतलब सब हैंडमेड होता है और सब जो है ना वो कस्टमाइज्ड होता है इनके यहाँ, मतलब परफ्यूम्स भी इनके खुद बनाए हुए मतलब उस वक्त बन रहे होते हैं और फिर उसके बाद बाकी भी जो है वो कस्टमाइज्ड होता है, पैकिंग वगैरह सब कस्टमाइज्ड हो जाती है। और फिर ये कि डिफरेंट बॉटल्स हैं तो डिफरेंट रेंजेस में आप परफ्यूम्स ले सकते हैं, अगर थोड़े चाहिए, उससे ज़्यादा चाहिए, बहुत ज़्यादा चाहिए, तो ये थ्रू आउट जो है ना वो कस्टमाइज्ड। ये थोड़ा सा उनका इंटीरियर है और अभी हम लोग सब ड्राइंग रूम में बैठेंगे इंशाल्लाह, तो मैं आपको वो भी दिखाऊँ, डिफरेंट ड्राइंग रूम्स हैं उनके जहाँ पे फिर वो बिठा के तो प्रॉपर डेमोन्स्ट्रेशन देते हैं अपने सारे काम की और सारा बताते हैं। ये उनका फ्लायर है, इनके 3 ग्रुप्स हैं, फर्स्ट ग्रुप, सेकेंड ग्रुप एंड थर्ड ग्रुप। Small exam. I already have one. First group जो इनका था ना वो different range of perfumes का था, second group different range of perfume का था। हमें तो first बहुत पसंद आया था, first में कुछ ऐसे perfumes थे। और जो third group था ना वो तो इनका सिर्फ medicine का था, यहाँ पे medicines भी ऐसे ही बनती है जैसे perfumes, मतलब आपने सिर्फ उसको smell करना होता है और वो फिर आपको अंदर से heal कर देती है और इस तरह कुछ ना। अभी आगे आएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी। ये लोग जो है वो टेस्ट करवा रहे थे, एक एक के पास जाके थोड़ा थोड़ा लगा रहे थे और इन्होंने अपनी तकरीबन बहुत ज़्यादा फ्रेगरेंसेस जो है वो टेस्ट करवाई थी। और ये जो मेडिसिन का ग्रुप चल रहा है ये एक ड्रॉप डालनी है आपने वाटर में और फिर आपने उसको स्मेल करना है, तो ये पूरा आपको ये बेसिकली इनकी विक्स है। तो ये सारी ट्रीटमेंट्स का था, ये भी सारा सबको इन्होंने जाके चेक करवाया, सबको परफ्यूम्स भी चेक करवाया, डिफरेंट बॉटल्स और डिफरेंट चीज़ें भी, अब ये बॉटल्स भी लेकर आ रहे हैं, डिफरेंट पैकिंग्स जो होती हैं। या फिर हम लोगों ने नमाज़ वगैरह पढ़ ली और यहाँ मैं आपसे लेती हूँ इजाज़त। नेक्स्ट एपिसोड में हम फिराउन को देखने जाएंगे म्यूज़ियम में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।